أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطائر فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا وعلم أن الله عزيز حكيم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وبلغنا ونحن من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين معزز ومحترم حاضرين وناظرين اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ واصحابہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور ہمیں آپ کا امتی ہونے کا فخر عطا فرمایا. ارشاد ربانی ہے وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے کلام موجز نظام میں ارشاد فرماتا ہے، یاد کرو اس وقت کو جب کہ ابراہیم نے کہا علیہ السلام، ربی اے میرے رب، ارنی کیف تحیی الموتا. حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے فرماتے ہیں، التجا فرماتے ہیں، ربی اے میرے رب، ارنی مجھے دکھا، کیف تحیی الموتا، کہ تو مردوں کو کس طرح زندہ کرتا ہے، کیوں کر تو مردے جلاتا ہے. قال اولم تؤمن، اللہ نے کہا، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے ابراہیم علیہ السلام، کیا تم یقین نہیں رکھتے میرے احیاء موتا پر، مردوں کو زندہ کرنے پر؟ قال بلا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اے رب کیوں نہیں، اس صداقت اس حقیقت پر یقین کامل رکھتا ہوں کہ تو مردوں کو زندہ کرنے والا ہے، مردوں کو زندہ کرنا تیری صفت ہے، تیری شان ہے. ولیکن لیطمئن قلبی، لیکن میں نے جو آج تجھ سے دعا کی ہے کہ اے اللہ مجھے دکھا کہ تو مردوں کو کس طرح زندہ کرتا ہے، یہ میں نے دعا جو کی ہے اس لیے کی ہے تاکہ میرے قلب کو اطمینان نصیب ہو، میرے دل کو قرار آ جائے، میں دیکھ لوں کہ تو مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہے. قال، حضرت حق جل مجدہ اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا، فخذ اربعۃ من الطائر، اے ابراہیم علیہ السلام، چار پرندوں کو پکڑ لو. چار پرندے، تفسیروں میں آیا وہ پرندے کیا پرندے تھے؟ ان میں دو کاف سے شروع ہوتا ہے نام ان کا، دو میم سے نام شروع ہوتا ہے، کوا کبوتر، کوا کبوتر، مور مرغ، یہ چار پرندے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ خود پکڑ لو اے ابراہیم، اربعۃ من الطائر، پرندوں میں چار پرندوں کو پکڑ لو. وہ چار پرندے کوا کبوتر، مور اور مرغ. اب ہماری فقہ میں ہم دیکھیں گے کہ کیا جائز ہے اور کیا ناجائز. کبوتر یہ حلال پرندہ ہے، کبوتر حلال پرندہ ہے، اونچا اڑنے والا پرندہ ہے، حلال پرندہ ہے، اور اس کی بیٹ جو ہے، بیٹ یعنی اس کا پاخانہ جسے آپ کہتے ہیں، بیٹ کبوتر کی پاک ہے. مسجدوں میں آپ دیکھتے ہوں گے کہ جگہ جگہ مسجدوں کے فرش پر کبوتروں نے بیٹ کی ہوئی ہوتی ہے، اور ہم نماز پڑھتے ہیں تو کبوتر کی
बीट जो है वो पाक है, इसलिए कि कबूतर ऊंचा उड़ने वाला परिंदा है, मुर्गी की तरह नहीं है, मूर्ख की तरह नहीं है। मुर्गी मूर्ख या परिंदे हैं लेकिन ऊंचा नहीं उड़ सकते, दूर तक नहीं उड़ सकते। कबूतर ऊंचा उड़ने वाला परिंदा है और हलाल परिंदा है, इसका गोश्त खाना हलाल है, माकुलुल लहम। तो जो परिंदे हलाल हैं और ऊंचा उड़ते हैं उनकी लीद जो है वो पाक होती है, उनकी बीट पाक होती है, उनकी नजासत पाक होती है। नजासत होती ही नहीं, आपको समझाने के लिए मैंने कहा नजासत। तो कबूतर है ये ऊंचा उड़ने वाला हलाल परिंदा है, तोता है ये ऊंचा उड़ने वाला हलाल परिंदा है, तोते का गोश्त भी खाया जा सकता है उसे ज़बह करके शरई तौर पर। कबूतर है, तोता है, मैना है, ये ऊंचे उड़ने वाले परिंदे हैं और इनका गोश्त खाना भी जायज़ है और इनकी बीट पाक। अल्लाह तबारक व तआला ने कबूतर का हलाल करार दिया और कबूतर, मोर, पीकॉक जिसे कहते हैं, मोर जो है वो ऊंचा उड़ने वाला परिंदा नहीं, ऊंचा उड़ने वाला परिंदा नहीं, लेकिन उसका गोश्त खाया जा सकता है, हलाल है उसका गोश्त खाना ज़बह शरी के बाद। मोर, मोर और मोरनी दोनों का एक ही हुक्म है, तो मोर और कबूतर ये दोनों हलाल जानवर हैं, हलाल परिंदे हैं। और मुर्ग, कॉक जिसे कहते हैं, मादा को हेन कहते हैं, तो मुर्गी और मुर्गी आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम मुसलमानों में इनका गोश्त खाना बहुत ज़्यादा राइज है, अरसा दराज से, मुद्दतों से, सदियों से। सरवर कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसहाबी वसल्लम ने भी मुर्गी का गोश्त तनाउल फरमाया था। तो कबूतर, मुर्ग और मोर ये परिंदे माकूलुल लहम हैं, इनका गोश्त खाना हलाल है इन्हें ज़बह करके। और कौवा जो है जिसे जागे मारूफा भी कहते हैं, आप देखते हैं घरों में आते जाते रहते हैं कौवे, काला कौवा, तो ये कौवा जो है ये हराम है, इसका गोश्त खाना हराम, हलाल नहीं। तो अर्ज कर रहा था, अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से फरमाया खुद अरबातम मिन अत्तायर, ए इब्राहिम चार परिंदों को तुम पकड़ लो, फसुरहुन्न इलाइक, फिर उन्हें अपने से मानूस कर लो, अपनी जात से मानूस कर लो, वो तुमसे मोहब्बत करने लगे, तुमसे मानूस हो जाएं, फसुरहुन्न इलाइक थुम्मा जअल अला कुल्लि जबलिन मिनहुन्न जुज़ा। कौवा, कबूतर, मोर, मुर्ग, दो काफ दो मीम, दो काफ दो मीम को ज़बह करो, ज़बह करके इनके टुकड़े टुकड़े कर दो, इनके गोश्त के टुकड़े टुकड़े, खीमा बना दो इनके गोश्त का, कौवे के गोश्त का खीमा करो, कबूतर के गोश्त का खीमा बनाओ। लफ्ज़ है खीमा, साउथ इंडिया में क्या कहते हैं, खैमा, खैमा टेंट को कहते हैं, खैमा टेंट को कहते हैं, और खैमा खै से आती, खै से लिखा जाता है खै, और कीमा काफ से है, काफ ये मीम है कीमा, यहाँ उल्टी गंगा बहती है हमारे यहाँ मद्रास में बेंगलोर में, कीमे को खैमा कहते हैं, बाजार से खैमा लाया हूँ आज खैमा पकेगा हमारे पास, खैमा, खैमा नहीं कहना चाहिए, और हाजिरीन किराम खैमा नहीं कहना चाहिए, कीमा जो खाया जाता है, और एक है टेंट उसे कहते हैं खैमा। तो अर्ज़ कर रहा था कि इनका खीमा बनाओ, कबूतर के गोश्त का खीमा यानी टुकड़े टुकड़े कर दो, छोटे छोटे टुकड़े कर दो, कौवे के गोश्त का खीमा बनाओ, खीमा कर दो कौवे के गोश्त को, मोर के गोश्त को, मुर्ख के गोश्त को,
ज़बह करके इनको इनके टुकड़े कर दो। और फिर एक जानवर के गोश्त को दूसरे जानवर दूसरे परिंदे के गोश्त में मिला दो, कौवे के गोश्त को, कबूतर के गोश्त को, मोर और मुर्ख के गोश्त को आपस में मिला दो, जुदा न रहें ये चारों के गोश्त। उसके बाद फरमाया थुम्मा जअल अला कुल्ली जबलिन मिनहुन्न जुज़आ, मुख्तलिफ पहाड़ों पर, कई पहाड़ों पर ये गोश्त जो है मिला हुआ, चार परिंदों का गोश्त एकजा हो गया है, इकट्ठा हो गया। अब इस गोश्त को मुख्तलिफ पहाड़ों पर रख दो, कुछ गोश्त को एक पहाड़ पर, दूसरे गोश्त को कुछ गोश्त को और एक पहाड़ पर, तो इस तरह इस गोश्त को मुख्तलिफ पहाड़ों पर रख दो। फिर फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने थुम्मा दुउहुन्ना यातीनका साया, फिर इब्राहिम उन परिंदों को पुकारो जिन परिंदों को तुमने ज़बह कर दिया, और फिर उनके गोश्त का खीमा कर दिया, फिर उनके गोश्त को आपस में मिला दिया, कौवा कबूतर मोर मुर्ख सबका गोश्त एक एक फॉर्म में आ गया है, एक जगह हो गया है, एक जा हो गया है। तो इस गोश्त को तुमने मुख्तलिफ पहाड़ों पर रख दिया। अब जो परिंदे पहले जिंदा थे ज़बह होने से पहले, टुकड़े होने से पहले, उन परिंदों को नामों से पुकारो, कौवा आजा, कौवे आजा, कबूतर आजा, मोर आजा, मुर्ग आजा। तो अल्लाह तबारक तआला इरशाद फरमाता है यातीनका साया फमदउहुन्ना उदउ, ये अम्र का सेगा है, जवाब अम्र है, यातीनका साया, वो दौड़ते हुए अपने पांव पर दौड़ते हुए तुम्हारे पास इब्राहिम आ जाएंगे। तो यहां क्या बात मालूम हुई कि मुर्दे इंसान नहीं, इंसान अल्लाह की तमाम मखलूकात में अफजल है, आला है, अशरफ है, सुपीरियर है, जमादात यानी जमीन, पहाड़, टीले, रॉक्स, नदियां, तालाब जमादात कहलाते हैं, जमादात से अफजल है नबातात की किस्म, प्लांट्स, जमादात से पत्थर, माइंस, टीले, पहाड़, पानी, आग, हवा, इन सब चीजों से अफजल है, आला है, अशरफ है प्लांट्स की दुनिया, नबातात की दुनिया, दरख्त, पौधे, हरियाली, बेलें, जमादात से नबातात अफजल, और नबातात से हैवानात अफजल, हैवानात यानी एनिमल्स, गाय, बैल, गधा, हराम जानवर नबा और हलाल जानवर, जानवरों की दुनिया अफजल है। फिर जानवरों की दुनिया से अफजल कायनात है इंसानों की, आलम इंसानियत, इंसान अफजल है जमादात से, मिट्टी पत्थर से, नबातात अफजल हैं, प्लांट्स से अफजल हैं एनिमल्स, जानवर, हैवानात, और हैवानात से अफजल हैं, आला हैं, बरतर हैं, सुपीरियर हैं इंसान। यहां बात हो रही है इंसान से जो मफजूल है, अदना है दर्जे में, कैटेगरी में, इंसान से अफजल नहीं, इंसान से पस्त है दर्जे में, वो है जानवर, परिंदा। तो परिंदा मरने के बाद उसे पुकारा जाता है, तो मरने के बाद वो पुकारने वाले की पुकार को सुनता है। परिंदा मरने के बाद पुकारने वाले की पुकार को सुनता है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने परिंदे को पुकारा,
एक परिंदे को नहीं, चार परिंदों को पुकारा, मुर्ख को, मोर को, कव्वे को, कबूतर को। सिर्फ हलाल परिंदों ही को नहीं पुकारा, हराम परिंदे को भी पुकारा, जिसे फासिख कहा गया है हदीस में, बुरा जानवर कहा गया है परिंदे, कौवा, कव्वे की मजम्मत आई है हदीस में, उसकी बुराई आई है हदीस में। कव्वे को पुकारा तो कौवा, कौवा भी, उसे भी पुकारा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, मोर को भी पुकारा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, मूर्ख को भी पुकारा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, और कबूतर को भी पुकारा, हलाल जानवरों को भी, हराम जानवर को भी पुकारा। तो सब जानवर एक ही तरह से सुनते हैं। कौवे ने भी सुना, आपने पुकारा कौवे आ जा, कौवे ने सुन लिया। किस हालत में सुना? जिंदगी की हालत में नहीं सुना, मरने के बाद सुना। मोर ने भी सुना, मुर्ख ने भी सुना, कबूतर ने भी सुना। जिंदगी इनकी खत्म हो गई, जिंदगी नहीं रही। और फिर उसके बाद उनका जिस्म भी टुकड़े टुकड़े हो गया, और वो एक दूसरे में मिल गए, उनके अज्जाए जिस्म, पार्ट्स ऑफ द बॉडी एक दूसरे से मिल गए। इसके बावजूद इस हालत में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पुकारते हैं तो कौवा, कबूतर, मोर, मुर्ग, ये परिंदे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पुकार को सुनते हैं। तो हम इंसान, और इंसानों में भी मोमिन, मुवाहिद, अल्लाह के वली को अगर पुकारें उनके विसाल के बाद, तो वो क्यों हमारी पुकार को नहीं सुनेंगे? हम यहां मद्रास में रहकर या गौस पुकारें तो हमारा यकीदा है कि वो बगदाद में हमारी आवाज सुनते हैं। हम मद्रास में रहकर पुकारते हैं या खाजा अल मदद, या खाजा मदद कीजिए, बिगड़ी बनाइए, हमारी झोली भरिए, तो जरूर गरीब नवाज हमारी पुकार सुनते हैं। ये कुरान कह रहा है, कुरान कह रहा है। तो बंदगाने खुदा, बाज़ लोग कहते हैं कि नहीं, वो तो एक वक्त की बात थी, यहां एक वक्त की बात थी कब कहा गया है? एक वक्त की बात थी, ये कुरान में ये नहीं कहा ना कि ये सिर्फ इब्राहिम अलैहिस्सलाम पुकारें कौवे को, कबूतर को, मोर को, मुर्ख को, मरने के बाद तो कौवा, कबूतर, मोर, मुर्ख ही सुनता है, इब्राहिम पुकारें तो सुनता है, दूसरा पुकारे तो सुनता नहीं, ये सब नहीं है कुरान में। जो आम है उसे खास करने की हमको इजाजत नहीं, जो मुतलक है उसे मुखय्यत करने की हमें इजाजत नहीं। कुरान ने यह बता दिया कि पुकारने वाला पुकारता है तो मरने के बाद भी मरने वाला सुनता है, और वो इंसान नहीं है सुनने वाला, हैवान है, जानवर है, वो सुनता है, तो मरने वाला सुनता है। तो बंदगाने खुदा, अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म से सुनता है मरने वाला, खुद से नहीं सुनता। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कव्वे को पुकारा कि कव्वे आ जा, तो कव्वे ने खुद नहीं सुना, अल्लाह की मदद के बगैर। अल्लाह ने उसे सुनने की ताकत दी, अल्लाह ने उसे सुनने वाला बनाया तो वो सुनने लगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आवाज उसने सुनी, तमाम परिंदे जो थे, कौवा, कबूतर, मोर, मुर्ख, उन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म से, ताईद खुदाबंदी से, अल्लाह की मदद से, अल्लाह के इरादे से, मशीयत से सुना। और फिर हम भी यही कहते हैं कि गौसे आजम खुद नहीं सुनते अल्लाह की मदद के बगैर हमारी पुकार, अल्लाह उन्हें सुनने वाला बनाता है, वो सुनते हैं। ख्वाजा अजमेरी रजी अल्लाह ताला अन्हु को अल्लाह सुनने वाला बनाता है, वो सुनते हैं, अल्लाह के हुक्म से सुनते हैं, अल्लाह की मदद से सुनते हैं, अल्लाह की ताईद से सुनते हैं। तो बंदगाने खुदा, इस आयत से ये मालूम हुआ कि मुर्दे सुनते हैं, यही अकीदा है अहले सुन्नत जमात का कि मुर्दे सुनते हैं। इसीलिए जब हम खबरों पर से गुजरते हैं तो अल्लाह तबारक व ताला के हबीब ने हमें हुक्म दिया कि क्या कहें, अस्सलामु अलैकुम या अहलल खुबूर कहें, ऐ खबरों वाले लोगों, ऐ खबरों में रहने वाले लोगों, तुम पर सलामती हो। सलाम किसे किया जाता है? सुनने वाले को किया जाता है या नहीं सुनने वाले को किया जाता है? सलाम किसे किया जाता है? जिंदे को किया जाता है या मुर्दे को किया जाता है? जिंदे को किया जाता है। आपका जिंदा भाई आता है आपके सामने तो आप कहते हैं अस्सलामु अलैकुम। दोस्त आता है जिंदा,
हालत ज़िंदगी में आपके पास आता है तो आप कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। तो खबरों पर से जब गुजरते हैं, खबरिस्तानों पर से जब गुजरते हैं, तो मुसलमान क्या कहते हैं? अस्सलाम वालेकुम या अहले कुबूर, ए खबरों वाले लोगों, तुम पर सलामती हो। तो मतलब क्या निकला कि खबरों में जो रहते हैं वो लोग सुनते हैं और वो लोग जिंदा हैं। दुनिया की जिंदगी जब खत्म हो जाती है तो एक दूसरी जिंदगी मिलती है, उसे कहते हैं बरज़खी जिंदगी, बरज़खी हयात। बरज़खी हयात, काफिर मर जाए भी तो उसकी जिंदगी दुनिया की खत्म होती है, बरज़खी जिंदगी उसकी स्टार्ट हो जाती है। बरज़खी जिंदगी से काफिर जो मरने वाला है वो भी जिंदा रहता है बरज़खी जिंदगी से। बरज़खी हयात से मुसलमान जो मर जाता है वो भी आलम बरज़ख में बरज़खी हयात से, उस आलम की हयात से जिंदा रहता है। यह अकीदा है अहले सुन्नत व जमात का। तो मुर्दे सुनते हैं, जितने लोग भी खबरों में चले गए वो सब सुनते हैं, वो जिंदा हैं। दुनियावी जिंदगी से नहीं, दुनियावी जिंदगी के जरिए नहीं, वो बरज़खी जिंदगी के साथ जिंदा है। अनबिया अलैहिस्सलाम की शान यह है कि उनके विसाल के बाद, विसाल ज़ाहिरी के बाद, उनकी वफात के बाद उन्हें दुनियावी जिंदगी ही लौटा दी जाती है। उन्हें दुनियावी जिंदगी, हिस्सी जिंदगी, हकीकी जिंदगी, जिस्मानी जिंदगी अता की जाती है। और आम आदमी को, खा वो मुसलमान हो या काफिर, खा वो नेक हो या बद, मरने के बाद एक जिंदगी मिलती है, उसे बरज़खी हयात, बरज़खी जिंदगी कहते हैं। बरज़खी जिंदगी के साथ जितने कुफार मरे हैं आज तक, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से लेकर, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने के बाद ही काफिर पैदा हुए। कुफार जो थे उनकी अक्सरियत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने के बाद ही हुई। ये कहा कोई काफिर हो गया आपके जमाने में तो ये मुमकिन है, हुआ भी है, वाक़ भी है। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से लेकर अब तक जितने भी कुफार मरे हैं वो सब जिंदा हैं। हजारों साल की जिंदगी उनकी चल रही है, वो जिंदगी बरज़खी जिंदगी है, दुनियावी जिंदगी नहीं। लेकिन अनबिया की जिंदगी विसाल के बाद, वफात के बाद दुनियावी ही जिंदगी होती है। जिस तरह वो विसाल से पहले, वफात से पहले, अपनी मौत से पहले, समझाने के लिए मौत का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूँ, मौत तो तारी होती है अनबिया अलैहिस्सलाम पर, लेकिन आम आदमी की मौत और है, उनकी मौत और है। तो अनबिया अलैहिस्सलाम की वफात के बाद फिर उन्हें दुनियावी जिंदगी दे दी जाती है। जिस तरह वो वफात से पहले जिंदा थे उसी तरह जिंदा रहते हैं। ये अकीदा होना चाहिए अहले सुन्नत व जमात का, यह अकीदा है हर मुसलमान का, यह अकीदा होना चाहिए, वही सही अकीदा मुसलमान है। तो अर्ज कर रहा था कि कबूतर, कौवा, मोर, मुर्ग मरने के बाद वो जिंदा थे, दुनियावी जिंदगी उनकी खत्म हो गई थी, एक और जिंदगी उन्हें मिली थी, और फिर वो सुन रहे थे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उन्हें बुलाया, सुना। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से कौवे को जो मर गया था उसे पुकारा, मोर को जो मर गया था उसे पुकारा, मुर्ख को जो मर गया था उसे पुकारा, और मारा खुद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने। और जनाब कबूतर जो मर गया था उसे पुकारा, मरे हुए जानवरों को पुकारा, तो मरा हुआ जानवर सुनता है पुकारने वाले की पुकार को, और मरा हुआ जानवर दूर से पुकारता है, पुकार सुनता है। देखिए हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और पहाड़, कोई फासला होगा ना, पहाड़ एक है पहाड़ की बुलंदी और एक है वादी जमीन। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जमीन पर रहकर पहाड़ पर जिसका गोश्त है उस जानवर को पुकार रहे हैं, तो दूर से पुकार सुन रहा है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पुकार सुन रहा है, और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से पुकारा है मुर्दों को, तो मालूम यह हुआ मुर्दों को इस दुनिया से जो रुख्सत हो चुके हैं वो अल्लाह वाले, उनको पुकारना हरगिज़ हरगिज़ नाजायज़ नहीं हो सकता।
मरे हुओं को पुकारना, यह काम इब्राहिम अलैहिस्सलाम जैसे पैगंबर ने किया। हुजूर अनवर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसहाबिहि वसल्लम के बाद तमाम प्रॉफिट्स में, तमाम पैगंबरों में मकाम है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। उन्होंने पुकारा, तो गुजरे हुओं को पुकारना ये बुरा काम नहीं हो सकता, मरे हुओं को पुकारना शिर्क नहीं हो सकता, क्योंकि शिर्क हर नबी की शरीयत में हराम, नाजायज, और शिर्क रहा है, बदअकीदगी और गुमराही रहा है। लिहाजा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की शरीयत में भी शिर्क हराम था, नाजायज था, गुनाह कबीरा था, तमाम कबायर से बड़ा गुनाह कबीरा था। लिहाजा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब मरे हुओं को पुकारा है, जानवरों को, तो मालूम यह हुआ कि मरे हुओं को पुकारना हराम नहीं, नाजायज नहीं, बिदात सैया नहीं, और शिर्क नहीं, कुफर नहीं, गुमराही नहीं। और जब यह बात मालूम हुई हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पुकारा कव्वे, कबूतर, मोर और मुर्ख को, तो इन तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पुकार भी सुनी मरे हुए जानवरों ने, और फिर उनका उनकी पुकार का मतलब भी समझा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कह रहे हैं ऐ कव्वे आ जा, तो कव्वे ने मतलब समझ लिया। तो मर जाने वाला मर जाता है तो मरकर भी वो सुनने की सलाहियत रखता है, समझने की सलाहियत रखता है, इदराक उसके अंदर होता है, समझ बूझ और तमीज और अक्ल उसमें होती है। तो कव्वे, कबूतर, मोर और मुर्ग ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आवाज भी सुनी और आपकी आवाज में आपके कलाम का मतलब भी समझा, और आपके हुक्म की फरमा बरदारी में उड़ते हुए कहां पहुंच गए, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास पहुंच गए। चारों परिंदों ने फरमा बरदारी की, तो अल्लाह वालों की फरमा बरदारी मरे हुए लोग भी करते हैं, मरे हुए लोग भी करते हैं। तो अल्लाह वाले पैगंबर, अल्लाह के अहकाम बताने वाले, अल्लाह के अहकाम बताने वाले का हुक्म जानवर मानते हैं। तो हमें रसूल अकदस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसहाबी वसल्लम ने जैसी ज़िंदगी गुजारने को कहा है वैसी ज़िंदगी गुजारना चाहिए। हमारी ज़िंदगी में नमाज़ें होनी चाहिए, आज हमारी ज़िंदगियों में नमाज़ें नहीं हैं। कितने लोग हैं, रमज़ान का महीना आ चुका है, रोज़े नहीं हैं, रोज़ा उनकी ज़िंदगी में नहीं है। दिन में रमज़ान में खा रहे हैं, पी रहे हैं, सिगरेटें पी रहे हैं, और कितने मुसलमान ऐसे भी होंगे जो शराबें पी रहे होंगे, रोज़े छोड़ दिए, हमने रोज़े तर्क कर दिए। और फिर जनाब बाज़ लोग रोज़े से तो रहते हैं लेकिन सारा दिन सोते रहते हैं, फजर की नमाज गायब, जोहर की नमाज नदारत, असर की नमाज नदारत, मगरिब की नमाज नदारत, सोते रहते हैं। और फिर जनाब कितने लोग हैं रमज़ान के महीने में सूदी कारोबार करते हैं, सूद लेते हैं, सूद देते हैं, कोई इनको बोलने वाला नहीं, कोई इनको बताने वाला नहीं। और फिर जनाब कितने लोग हैं रोज़ा रखते हैं नमाज नहीं पढ़ते, रोज़ा रखते हैं सूदी कारोबार करते हैं, रोज़ा रखते हैं झूठ बोलते हैं व्यापार में, रोज़ा रखते हैं गीबत करते हैं, रोज़ा रखते हैं चुगली करते हैं, रोज़ा रखते हैं बदनजरी करते हैं, रोज़ा रखते हैं अमानतों में खयानत करते हैं, रोज़ा रखते हैं दूसरों का माल हड़प लेते हैं, रोज़ा रखते हैं दूसरों की जायदादों पर नाजायज़ कब्जे जमा लेते हैं। रोज़ा तो है हमें नेक बनाने के लिए, रोज़ा है हमें मुत्तकी बनाने के लिए, रोज़े हम पर फ़र्ज़ किए गए हैं लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी हो जाओ, शरीयत की पाबंदी होनी चाहिए। तो बंदगाने खुदा, जानवर मरने के बाद पैगंबर की बात सुनते हैं, हम सबसे आला पैगंबर के उम्मती हैं, सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसहाबिहि वसल्लम जो सैयदुल अनबिया हैं, तमाम पैगंबरों के सरदार हैं, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के भी सरदार हैं। तो हज़रत जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसहाबिहि वसल्लम की के अहकाम पर हमारा अमल नहीं है,
हम रसूलुल्लाह की नाफरमानी कर रहे हैं, हम रसूलुल्लाह के अहकाम की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, तो रसूलुल्लाह किस तरह हमसे राजी होंगे। जिससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसहाबी वसल्लम खुश नहीं, वो शख्स कैसे जिंदगी में खुश रह सकता है। हुजूर जिससे राजी नहीं, वो अपनी जिंदगी से मुतमईन नहीं रह सकता, खुशी की जिंदगी उसे नहीं मिल सकती। तो बंदगा ने खुदा अर्ज़ कर रहा था कि फ़खुद अरबात मिन अत्तैर फसुरहुन इलैक थुम्म जअल अला कुल्ली जबल मिनहुन जुज़ा थुम्म अदउहुन। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पुकारते हैं, क्या मंजर होगा, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पुकार रहे होंगे बहुकमा खुदा खुदाबंदी पुकार रहे होंगे, ऐ कौवे आ जा, ऐ कबूतर आ जा, ऐ मोर आ जा, ऐ मुर्ग आ जा। किस यकीन के साथ पुकार रहे थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब पुकार रहे थे जी, मैं पुकार रहा हूँ कबूतर को जरूर आएगा वो, मैं कौवे को बुला रहा हूँ आ जा कह रहा हूँ कौवे को जरूर आएगा मेरे पास। तो मुर्दे सुनते भी हैं, समझते भी हैं, समझकर उस पर अमल भी करते हैं। तो अगर हम अल्लाह वालों से कहें उनके मजारात पर जाकर कि या गौस मेरी बिगड़ी बना दो, तो वो हमारी बात सुनते भी हैं और अल्लाह के करम से हम उनसे जो चीज़ मांग रहे हैं वो चीज़ हमें देते भी हैं, हमारी बिगड़ी बना देते हैं। लोग ख्वाजा से जो मिलते हैं तो क्या मिलता है, लोग ख्वाजा से जो मिलते हैं तो क्या मिलता है, लाख मिलने का ये मिलना है खुदा मिलता है। ख्वाजा गरीब नवाज क्या देते हैं, अल्लाह ही को देते हैं, तो अब दुनिया की चीज़ें क्या नहीं देंगे। बस समझ में, हाँ, ख्वाजा का नाम निकला जो मेरी जबान से, आंगन में फूल गिरने लगे आसमान से। जब से ख्वाजा का नाम ध्यान में है, कितनी खुशबू मेरे मकान में है। तो अर्ज कर रहा था जनाब, हुजूर गौसुस सखलैन रजी अल्लाह ताला अन्हु को पुकारने वाला कबूतर को पुकार रहे हैं हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, उसे बुला रहे हैं कि आ जा, तो वो आ रहा है। गरीब नवाज को हम कहेंगे मदद करो, हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम मोहताज नहीं है कबूतर के, कबूतर नहीं आया, उनके हुक्म का, उनके हुक्म पर अमल नहीं किया, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का कोई नुकसान होने वाला नहीं। लेकिन अगर हम ख्वाजा से दरख्वास्त करें ख्वाजा मदद करो, अगर वो ना करें तो हमारी ज़िंदगी कैसे बन सकती है, हमारा नुकसान होने वाला है। तो गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह को हम पुकारते हैं तो वो हमारी पुकार ज़रूर सुनते हैं, हमारी मदद करते हैं। तो बंदगान खुदा, यतीन का साया वालम अन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि ऐ इब्राहिम ये जान ले कि अल्लाह तबारक व तआला गालिब है, हिकमत वाला है, उसके हर काम में हिकमत है। जब ये बात मालूम हुई, अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, बहुत से लोग बखालत की माइज़री, बहुत से लोग माइज़र होते हैं, कंजूस होते हैं, बकील होते हैं। बखालत अल्लाह को बहुत नापसंद है, बहुत नापसंद। बीवी का नफ़ा नहीं देते, बीवी को रोटी कपड़ा मकान फराहम नहीं करते, बाप मोहताज है, मुफलिस है, उसे खाना प्रोवाइड नहीं करते, माँ गरीब, उसे घर में नहीं रखते, वो दर बदर फिर रही है, उसका नफ़ा अदा नहीं करते, बेटी का नफ़ा अदा नहीं करते, 5-6 साल की बच्ची है, बीवी खाने को तरस रही है, पैसा रखते हैं लेकिन बीवी को देना पसंद नहीं, नफ़ा अदा नहीं करते, सदखाते वाजिबा अदा नहीं करते, बीवी का नफ़ा अदा नहीं करते, बच्चों का नफ़ा नहीं अदा करते, माँ बाप का नफ़ा अदा नहीं करते, और फिर ज़कात नहीं देते, कुर्बानी नहीं देते, हज उन पर फ़र्ज़ है हज नहीं करते क्योंकि पैसा खर्च होगा, तो सदक़ाते वाजिबा अदा नहीं करते, और जो खर्च इस्लाम में फ़र्ज किया गया है वो खर्च नहीं करते, किस वजह से, कंजूस, मक्खी चूस, क्या है वो, कंजूस है, माइजर्स। अल्लाह ताला कंजूसी से बचाए। हमने बचपन में हज़रत सादी शिराजी रहमतुल्लाह अलैह का ये शेर पढ़ा था, बकील अरब वद जाहिदे बहरोबर, बकील अरब वद जाहिदे बहरोबर, बहिश्ती न बाशद बहुक में खबर,
अगर बखील बड़ा इबादत गुजर है, नमाजें पढ़ता है, तरावी भी पढ़ता है, चाश भी पढ़ता है, अवाबीन भी पढ़ता है, इशराक भी पढ़ता है, हैं, नमाज पढ़ता है, कुरान भी पढ़ता है। कुरान पढ़ो तो मखारिज के साथ पढ़ो। कल भी मैंने कहा था, बस समझ में, आमन الرسول بما انزل اليه من ربه والمؤمنون كلنا آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين احد من رسله وقالوا سمعنا واطعنا غفرانك ربنا معاذ الله معاذ الله। इस तरह नहीं पढ़ना है। اما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا وخلقناكم ازواجا। اس طرح نہیں پڑھنا ہے قرآن। اما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا। قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد। ऐसा पढ़ना नहीं, ऐसा पढ़ना नाजायज है। अल्लाह ताला हमें समझने की तौफीक मरहमत फरमाए। कुरान पढ़िए और मखारिज के साथ। अलहम्दु का माना और है, अलहम्दु का माना और है, अलहम्दुलिल्लाह, अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन। ऐसा पढ़ाने वाले इमाम के पीछे पढ़ना चाहिए, बजाय उसके अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन। ऐसे इमाम ऐसा पढ़ा रहा है तो उसके पीछे नमाज नहीं पढ़नी चाहिए आपको। तो क्या अर्ज कर रहा था, खुलाऊज़ु बिरब्बिल फलक, खुलाऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब। ऐसा नहीं पढ़ना चाहिए। हम लोग जो है कुरान भी पढ़ते हैं, सही कुरान पढ़ने वाले भी सही कुरान पढ़ते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, रोज़ा भी रखते हैं, मिसवाक भी इस्तेमाल करते हैं, बहुत अच्छी चीज़ है, ए? लेकिन बखालत में गिरफ्तार हैं, हज नहीं करते, हज फर्ज है, ज़कात नहीं देते, बात समझ में, माँ भूखी मर रही है, नफ़ा अदा नहीं करते, बाप तरस रहा है खाने को, निवाले को, उसे नहीं देते, तो ये बखालत बहुत बुरी है। बखील अरबुअत जाहिद बहरोबर, सादी शिराजी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बहुत बड़ी इस्लामी शख्सियत, फरमाते हैं कि बखील अगर जाहिद बहरोबर भी हो जाए, यानी खुशकी और समंदरों पर इबादत करने वाला, खुशकी में भी इबादत करता है, समंदरों में भी जाता है तो इबादत करता है, समंदरों पर सफ़र करता है तो भी इबादत करता है, बहिश्ती न बाशत बहुक में खबर, ऐसा बखील जो है वो जन्नती नहीं हो सकता। क्यों? कि वो सदक़ात वाजिबा अदा नहीं करता, फ़र्ज़ ज़कात नहीं देता, हज नहीं कर रहा है, क़ुरबानी नहीं दे रहा है, माँ बाप का नफ़ा अदा नहीं करता है, बीवी का नफ़ा अदा नहीं करता है, बच्चों का, नाबालिग बच्चों का नफ़ा अदा नहीं करता है, तो बंदगाने खुदा, अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि जो सखी होता है, सखी कौन, ज़कात देने वाला, हज करने वाला, क़ुरबानी अदा करने वाला, माँ बाप का नफ़ा अदा करने वाला, बीवी बच्चों का नफ़ा अदा करने वाला, इसके ये सदक़ात वाजिबा हैं, ज़कात ये सदक़ात वाजिबा हैं, क़ुरबानी ये फितरा देना, फितरा ये सदक़ात वाजिबा में आता है, बीवी का नफ़ा, माँ बाप का नफ़ा अगर वो मोहताज हैं, बच्चों का नफ़ा, ये सदक़ात वाजिबा में, और ज़कात, इसके अलावा जो खर्च है, हज सदका तो नहीं कहेंगे इसे, ये हज जो है वो क्या है, ऐसा खर्च है, हज ऐसी इबादत है जिसमें माली इबादत भी है शामिल और जिस्मानी इबादत भी, माल से भी और जिस्म से भी इबादत होती है हज में, हम मनासी के हज अदा करते हैं तो जिस्म से अदा करते हैं, तवाफ़ है, सही है,
और जनाब जो भी हज के मनासिक हैं वो सब अदा करते हैं, उफूख है अरफात, उखूफ अरफात वगैरह वगैरह। तो जिस्म से और माल से हज अदा किया जाता। तो जो खर्च करना इस्लाम में वाजिब और फर्ज किया दिया करार दिया गया है, वो खर्च न करने वाला बकील है, खर्च करने वाला सखी है। अब इसके अलावा मुस्तहब खर्च है, ग्यारहवीं शरीफ करना, बारहवीं शरीफ करना, बाईसवीं शरीफ करना, वालिद का इंतकाल हो गया बरसी करना, वालिदा का इंतकाल हो गया बरसी करना, ये करने वाला सखी है। न करे तो अपने एतबार से बकील है। मुस्तहब मुस्तहब जो खर्च है वो अदा नहीं कर रहा है, वो खर्च नहीं कर रहा है तो मुस्तहब के दर्जे का बकील है, उसे भी बकील कहते हैं। लेकिन वो ऐसा बकील नहीं है जो ग्यारहवीं ना करे, बारहवीं ना करे, बाईसवीं ना करे और जनाब सहमनी ना करे, कोई फातिहा ना करे और गरीबों की मदद ना करे, यतीमों की यतीमों पर अपना रुपया खर्च ना करे, तो उसे मुस्तहब वो मुस्तहब खैरात से सदक़ात से महरूम है, ऐसी नेकी से महरूम है जो मुस्तहब है। लेकिन उसकी वजह से वो जहन्नम में जाएगा, अल्लाह उससे नाराज़ है, ये सब नहीं कह सकते। करे मुस्तहब काम करता है कोई करने वाला तो उसे सवाब मिलता है, नहीं करता तो कोई गुनाह उसके सर नहीं होता। सदक़ात वाजिबा जो अदा नहीं करता, वाजिब खर्च जो अदा नहीं करता, वो बकील, ऐसा बकील है कि बहिश्ती नबाशत बहुक्म खबर, वो जन्नत में नहीं जाएगा। अल्लाह माफ़ कर दे ये अलग बात है, लेकिन शरीयत ने जो बताया है कि उसे अज़ाब भुगतना पड़ेगा। अल्लाह तबारक व तआला अपने अज़ाब से हमें महफूज रखे। तो अर्ज़ कर रहा था, अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, मेरे वालिद गिरामी जो मेरे उस्ताद शरीयत भी हैं, मेरे पीर तरीक़त भी हैं, हज़रत शम्सुल मुफस्सिरीन अल्लामा अलहाज सैयद शाह मोहम्मद उमर आमिर कलीमी हसनी उल हुसैनी जाफरी उल जीलानी चिश्ती क़ादरी क़द्दस अल्लाहु सिर्रहुल अज़ीज़, ये इस आयत पर बहुत बोलते थे, बुखल की मजम्मत बहुत करते थे, बखीलों की मजम्मत बहुत करते थे और सखियों की बड़ी तारीफ़ करते थे। सखावत उन्हें बहुत पसंद थी। मेरे वालिद गिरामी, मेरे पीर तरीक़त, मेरे उस्ताद शरीयत के जैसा सखी मैंने किसी को देखा नहीं। मेरे वालिद और मेरी वालिदा अल्लाह तबारक व तआला उन्हें जन्नत फिरदौस में अपने हबीब लबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसहाबी वसल्लम का पड़ोस अता फरमाए। मेरी वालिदा बहुत सखी थी, मैंने उनके जैसी सखी किसी खातून को नहीं देखा। तो अर्ज़ कर रहा था, अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, मथलुल लदीना युनफिकून अमवालहुम फी सबीलिल्लाह कमथल हब्बा। अल्लाह फरमाता है कि जो लोग अल्लाह को राज़ी करने के लिए अपना धन खर्च करते हैं, अपनी दौलत खर्च करते हैं अल्लाह को राज़ी करने के लिए, अल्लाह के रास्ते में जो लोग अपना पैसा खर्च करते हैं, वैसे बखील बखील भी शराब पीने के लिए अपना पैसा खर्च करता है, जिनाकारी में अपना पैसा खर्च करता है, नामहरम औरतें उनको खुश करने में अपना पैसा खर्च करता है, शोहरत के लिए अपना पैसा खर्च करता है, रियाकारी के लिए अपना पैसा खर्च करता है, लेकिन वो सबीलुल्लाह में खर्च नहीं है, वो अल्लाह को राज़ी करने के लिए खर्च नहीं। अल्लाह ताला फरमाता है, मथलुल लदीना युनफिकूना अमवालहुम फी सबीलिल्लाह, जो अल्लाह के रास्ते में अपना धन खर्च करते हैं, अल्लाह तबारक व ताला को राज़ी करने के लिए जो अपना धन खर्च करते हैं, उन मद्दात में अपना धन खर्च करते हैं, जिन मद्दात में खर्च करना अपना धन अल्लाह को राज़ी करने का सबब बनता है। तो मथलुल लदीना युनफिकूना अमवालहुम फी सबीलिल्लाह कमथल हब्बा, अल्लाह ताला फरमाता है जो अल्लाह के रास्ते में अपना पैसा खर्च करते हैं, रुपया खर्च करते हैं, माल खर्च करते हैं, उनके खर्च करने उनके इन्फाक फी सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की मिसाल हब्बा एक दाने की सी है, एक दाने की सी है, सीड दाना वेरे वेदे वेदे तमिल तमिल जबान में, इलाकाई जबान में, सूबाई जबान में क्या कहते हैं उसे, वेदे। देखिए कितनी अच्छी साउंडिंग है वेदे, हमारी दाना कितना खूबसूरत तलफ़ुज़ है ना। तो क्या था वेदे, तमिल वाले कहते हैं वेदे यानी दाना, बीज फारसी में कहते हैं तुख्म। तो
एक दाने की सी मिसाल है, हब्बतुन दाना, कमथली हब्बा, अंबतत सबा सनाबिल, अंबतत सबा सनाबिल, वो दाना जब जमीन में जाता है, एक दाना जब जमीन में गया, अंबतत उसने उगाए, उस एक दाने ने उगाए, वो दाना जमीन में गया तो जाने के बाद क्या हुआ, एक दाना, जानदार चीज है ये दाना, सीड वेदे, जानदार चीज है, लिविंग थिंग है नहीं, बेजान चीज है। अब साइंस वाले कुछ भी कहें, आम लोग क्या समझते हैं, दाना बेजान चीज है। जब वो जमीन में जाता है तो क्या करता है, जमीन में जाके फना हो जाता है नहीं, एक एक चीज को बखा देता है, वो जो जमीन में चला गया, दफन हो गया दाना, वो दाना जमीन में जाने के बाद फना नहीं होता, बल्कि एक पौधे की शक्ल में निकलता है, या एक दरख्त की शक्ल में जमीन से बाहर आता है, शक्ल बदल जाती है। बात समझ में आ रही है? तो दाना जमीन में जाता है तो फना नहीं होता, दरख्त की शक्ल में बाहर आता है। तो ख्वाजा जमीन में गए हैं वो फना हो जाएंगे नहीं, ख्वाजा जमीन में जाके हजारों को ख्वाजा बना रहे हैं। एक दाना जमीन में गया तो दरख्त की शक्ल में जमीन से बाहर आया, अब वो दरख्त जो है उसमें कई दाने लगे, कई फल लगे, एक फल जमीन में गया, एक बीज जमीन में गया तो उससे कई फल बाहर आते हैं। तो बंदगा ने खुदा अर्ज़ कर रहा था कि कमथली हब्बतिन, एक दाना जमीन में गया, अंबतत उस दाने ने उगाए, उगाना अल्लाह का काम है, उगाना जमीन से नबातात को निकालना, उगाना प्लांट्स को निकालना, जमीन से बरामद करना, यह अल्लाह का काम है। अल्लाह तबारक व ताला ये काम अपने अपनी मखलूक की तरफ मंसूब कर रहा है, उगाना अल्लाह का काम है। कई जगह अल्लाह ने फरमाया अंबतना बिही, हमने उगाया जमीन से, अंबतना इम्बात उगाने की सिफत अल्लाह अपनी तरफ मंसूब कर रहा है कुरान में कई मकामात पर। और यहां अल्लाह ताला कहता है कि जो दाना जमीन में गया उस दाने ने उगाए अंबतत, तो अल्लाह भी उगाता है दाना भी उगाता है। अल्लाह का उगाना हकीकी है, दाने का उगाना मजाजी है। इसी तरह अल्लाह भी मदद करता है, गौसे आजम भी मदद करते हैं। अल्लाह का मदद करना हकीकी है, गौसे आजम का मदद करना मजाजी है। अल्लाह का मदद करना अपनी जात से, और गौसे आजम मदद करते हैं तो अल्लाह की मदद से, अल्लाह के आउन से, अल्लाह की ताईद से, अल्लाह के हुक्म से। कमथली हब्बतिन अंबतत सबअ सनाबिल, जब वो जमीन में गया दाना तो जमीन उस दाने ने उगाए, क्या उगाए, सात खोशे, सात बालियां, उसमें सात बालियां लगी हुई, सात बालियां, सात खोशे, फी कुल सुंबुलतिन मिया तो हब्बा। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि हर बाली में सौ दाने लगे हुए हैं, तो एक दाना जमीन में जाके कितने कितने दानों के निकलने का बाइस बना, सबब बना, सात सौ दानों का। एक दाना जमीन में गया, उसकी वजह से एक पौधा जमीन के बाहर आया, और उस पौधे में सात बालियां लगी हुई हैं, सात खोशे, और हर खोशे में सौ दाने, तो एक दाने ने कितने दाने दिए, सात सौ। जमीन के अंदर एक दाना गया तो कितने दाने जमीन से बाहर आए। तो अल्लाह वाला कोई खबर में जाता है तो उसके खबर में जाने की वजह से इस्लाम रुकता नहीं और फैलता है। बात समझ में? तो एक ख्वाजा गरीब नवाज खबर में रूपोश हुए तो आज कितने चिश्ती नजर आ रहे हैं, कितने चिश्ती नजर आ रहे हैं। ये चिश्तिया बाग कभी मुरझाने वाला नहीं है, ये सिलसिला चिश्तिया बहिश्तिया कभी खत्म होने वाला नहीं। हाँ, हम चिश्ती हैं, हमें फख्र है कि हम चिश्ती हैं, फख्र से कहो हम चिश्ती हैं। हम क्या हैं, चिश्ती निज़ामी बंदे नवाजी हैं, निज़ामुद्दीन महबूब इलाही दिल्ली वाले, उनसे हमारे हमें नस्बत है, उनके ख़दमों से हम वाबस्ता हैं। बंदा नवाज गैसुदराज गुलबर्गे वाले, वो हमारे पीर हैं, उनसे हमें नस्बत है,
ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती से हमें निस्बत है, खुदबुद्दीन बख्तियार काकी देहलवी से हमें निस्बत है, बाबा फरीद गंजे शकर पाक पटन शरीफ की सरजमीन में जो आसुदा हैं उनसे हमें निस्बत है। बात समझ में आ, दिलचस्प किस कदर है दरबार चिश्तियों का, नजरों में फिर रहा है नक्शा बहिश्तियों का। तो अर्ज कर रहा था मसलुल्लज़ीन युन्फिकून अमवालहुम फी सबीलिल्लाह कमसल हब्बा अंबतत सबअ सनाबिल फी कुल्लि सुंबुलतिन मियतु हब्बा, हर खुशे में सात सौ दाने। तो एक रुपया अगर आप अल्लाह के रास्ते में खर्च करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से उम्मीद की जा सकती है कि इसी दुनिया में वो 700 रुपया आपको अता फरमाएगा। वहां तो एक के बदले में 700 का सवाब जरूर मिलेगा आखिरत में। अल्लाह के करम से उम्मीद की जा सकती है, उम्मीद वासिख रखी जा सकती है कि इस दुनिया में भी अल्लाह तबारक व तआला एक के बदले में 700 अता फरमाए। इसके बाद अल्लाह ताला फरमाता है तो एक रुपया अगर आप खर्च करेंगे अल्लाह के रास्ते में, जकात में एक रुपया खर्च करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह आपको 700 रुपये देगा। अगर आप सदक़ा वाजिबा में या सदक़ा नाफिला में, 11वीं शरीफ में, 12वीं शरीफ में, 22वीं शरीफ में आप अगर अपना रुपया हलाल का माल खर्च करेंगे, 11वीं शरीफ कर रहे हैं, रिश्वत के पैसे से 11वीं शरीफ कर रहे हैं, अल्लाह की बारगाह में 11वीं कबूल होगी? गौसे आजम इस 11वीं को पसंद फरमाएंगे? रिश्वत के पैसे से 11वीं कर रहा है, सूदी कारोबार कर रहा है उस पैसे से 11वीं कर रहा है? ऐसी 11वीं से हजार दर्जा बेहतर है 11वीं ना करना। 12वीं कर रहा है, मिलाद का जलसा मना रहा है सूद के पैसे से, अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह लाख बार अस्तग़फिरुल्लाह माज़ल्लाह सद हजार बार माज़ल्लाह, रिश्वत के पैसे से ज़कात दे रहा है, रिश्वत का पैसा तेरा पैसा ही नहीं, अमानत में खयानत करके तू जो है 22वीं कर रहा है, ये तेरे पैसे ही नहीं। आज बहुत से मालदार बने हैं तो उनके पास जो धन है माल है वो उनका है ही नहीं, उनके भाई का है इन्होंने दाब लिया है, बहन का है नाजायज़ कब्ज़ा जमा लिया है, खुसर का है इन्होंने हड़प लिया है अपना बना लिया है, तो इस तरह मालदार बन गए हैं, अकड़ के चल रहे हैं। अरे भाई तेरे पास जो पैसा है जिसकी वजह से तू मालदार कहलाता है वो तेरा पैसा है भी कि नहीं भी? तो अर्ज कर रहा था वल्लाह अल्लाह के रास्ते में खर्च वही पैसा करना चाहिए। अल्लाहु तय्यिब ला यक़बलु इल्ला तय्यिब, अल्लाह पाक है पाक माल ही को कबूल करता है। हलाल की आमदनी ज़कात में दीजिए, हलाल की आमदनी से हज कीजिए, हलाल की आमदनी से सदक़ा वाजिबा अदा कीजिए, सदक़ा नाफिला अदा कीजिए, हलाल की आमदनी से 11वीं कीजिए, हलाल की आमदनी 12वीं कीजिए, हराम की आमदनी से 12वीं करना हराम है, 11वीं शरीफ करना हराम है, हराम की आमदनी से, हराम पैसे से। वल्लाहु युदाइफु लिमन यशा, और 11वीं 12वीं तो करते हैं, मदारिस जो चल रहे हैं अहले सुन्नत व जमात के मदारिस जो चल रहे हैं, आप गौसे आज़म को राज़ी करने के लिए गौसे मदारिस जो इस्लामिया चल रहे हैं अहले सुन्नत व जमात के मदारिस, उन मदारिस में अपना पैसा खर्च कीजिए, और जो नेक की कर रहे हैं आप उन मदारिस को चंदा दे रहे हैं उसकी नीयत ये रखिए कि ये जो नेकी कर रहा हूँ मैं ये पीरान पीर के की बारगाह में इसाले सवाब है, नज़र है, नियाज है। तो 11वीं करके लोगों को खाना खिलाने से बेहतर है कि आप अपने पैसे को 11वीं इस तरह आप करें कि आप अपने पैसे को किसी मुस्तनद अहले सुन्नत व जमात के मदरसे में खर्च कर दें, और 1000 रुपये खर्च करते हैं, 2000 रुपये खर्च करते हैं, 10000 रुपये खर्च करते हैं, 1,00,000 रुपये खर्च करते हैं, कीजिए और नीयत यह कर लीजिए कि या अल्लाह इस खर्च को मैं गौसे आज़म की 11वीं के तौर पर खर्च कर रहा हूँ, यह गौसे आज़म की 11वीं क्या है, गौसे आज़म की नियाज है, तो यह गौसे आज़म की नियाज है, इस कार्य खैर का सवाब नियाज के तौर पर मैं गौसे आज़म की बारगाह में पहुँचा रहा हूँ, तो अल्लाह पहुँचा दे। तो बंदगा ने खुदा वल्लाह वासिउन अलीम, अल्लाह तबारक व तआला वसअत रखने वाला और इल्म वाला है। तो बंदगा ने खुदा अर्ज कर रहा था कि अल्लाह तबारक व ताला
की शान क्या है। अल्लाह फरमाता है आमन الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون। रसूल कौन? रसूल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि व असहाबिहि वसल्लम। एक बात बताऊं मैं आपको जी। बड़े मजे की बात, हम क्या कलिमा पढ़ते हैं? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये कलिमा है ना हमारा, बोलो कलिमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये कलिमा हमारा है, मेरा कलिमा, मेरे उस्ताद का कलिमा, मेरे पीर का कलिमा, गौसे आज़म का कलिमा, ख्वाजा अजमेरी का कलिमा, बाबा फरीद गंजे शकर रहमत, तमाम औलिया का कलिमा, सहाबा का कलिमा, सिद्दीक अकबर का कलिमा, यह सहाबा का है? सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसहाबी वसल्लम क्या कलिमा पढ़ते थे? सरकार का कलिमा क्या है? हम तो कलिमा पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। हुजूर का कलिमा क्या? हुजूर क्या कलिमा पढ़ते हैं? ला इलाहा इल्लल्लाह अना रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह अना रसूलुल्लाह, नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, मैं अल्लाह का रसूल हूं। हम कहेंगे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, हुजूर क्या कहेंगे? अना रसूलुल्लाह। एक मरतबा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसहाबिहि वसल्लम ने अजान दी। क्या किया? अजान दी। तो अजान में सरकार ने क्या फरमाया? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। उसके बाद फरमाया अशहदु अन्नी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्नी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। क्या कलिमात होंगे, क्या आवाज़ होगी, क्या समा होगा जब हुजूर अजान दे रहे हैं। दुनिया भर के मुअज्जिन और उनकी अजानें इस अजान देने वाले पर कुर्बान। अल्लाह ताला फरमाता आमन الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون, ए ईमान वालो तुम में सबसे बेहतर ये मेरा महबूब मोहम्मद रसूलुल्लाह है, तमाम ईमान वालों में ऐसा ईमान लाने वाला कोई नहीं है। ऐसा सब सुनकर ईमान लाते हैं, रसूलुल्लाह देख कर ईमान लाते हैं। अल्लाह को आपने अपने सर की आंखों से देखा, अल्लाह की जन्नत को आपने अपने सर की आंखों से देखा, दोजख को देखा, हूरों को देखा, गिलमान को देखा, जनाब फरिश्तों को देखा। सबसे बड़ा फरिश्ता हर रोजाना हुजूर की बारगाह में आता, हजरत जिब्राइल अमीन, एक बार ने कई बार, रोजाना हुजूर की बारगाह में हाजिरी देते थे। कौन? हजरत जिब्राइल अमीन, सबसे बड़े फरिश्ते। तो क्या अर्ज कर रहा था? अल्लाह ताला फरमाता आमन الرسول بما انزل الیہ من ربہ, मोहम्मद से अफजल कोई नहीं, मोहम्मद भी देखो ईमान रखते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह ईमान ला है मुझ पर। को समझ में आई बात? सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु का ईमान, सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु का ईमान, सरकार दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसहाबी वसल्लम इशारत फरमाते हैं कि अगर तमाम मुसलमानों का ईमान एक पलड़े में रख दिया जाए और एक सिद्दीक अकबर का ईमान एक पलड़े में तराजू के रख दिया जाए तो ईमान अबू बकर जो है उसका पलड़ा भारी हो जाएगा। तो अर्ज कर रहा था कि अल्लाह फरमाता आमन الرسول بما انزل الیہ من ربہ, रसूल यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसहाबी वसल्लम ईमान लाए। हम ईमान लाए ना, हम ईमान लाए, अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मोमिन हैं। अल्लाह ताला ईमान पर हमारा खातिमा भी करे। कुछ रहे या ना रहे पर यह दुआ है कि अमीर नजा के वक्त सलामत मेरा ईमान रहे। या खुदा जब जिस्म में जब तक के मेरी जान रहे, या खुदा जिस्म में जब तक के मेरी जान रहे तुझ पे सदक़े तेरे महबूब पर कुर्बान रहे। कुछ रहे या न रहे पर ये दुआ है कि अमीर नजा के वक्त सलामत मेरा ईमान रहे, ईमान रहे। तो हम जो ईमान लाते हैं ये हमारा काम है, हम जो ईमान लाते हैं ये हमारा काम है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान हकीम में इरशाद फरमाता है
वल्लाहु खलकाकुम वमा तअमलून, अल्लाह ने तुम्हें भी पैदा किया और तुम्हारे तमाम आमाल को भी पैदा किया। ईमान जो है हमारा, वो हमारी इबादत है, हमारा नेक काम है, तो ईमान हमारा काम है। अल्लाह फरमाता है तुम भी अल्लाह की मखलूक, अल्लाह ने तुमको भी पैदा किया, तुम्हारी जातों को भी पैदा किया, तुम्हारे हर नेक और बुरे काम को भी अल्लाह ताला ने तख्लीक फरमाया। तो ईमान हमारा नेक काम है, तो हमारे ईमान को भी अल्लाह तबारक ताला ने पैदा किया, हमारा ईमान भी अल्लाह की एक मखलूक है। हर मोमिन का ईमान अल्लाह की मखलूक है, और अल्लाह की हर मखलूक किससे पैदा हुई? अना मिन नूरिल्लाह व कुल्लु शयइन मिन नूरी, मैं अल्लाह के नूर से पैदा हुआ और हर शय मेरे नूर से पैदा हुई। तो हम सब का ईमान हुजूर के नूर से पैदा हुआ, हुजूर के नूर से बना है, हुजूर के नूर से बना है। तो हुजूर के नूर से जो चीज बनी है उसकी हिफाजत कौन करेंगे? मेरे नूर, मेरे खून से जो बच्चा पैदा हुआ उसे मैं किसी आफत में देखना पसंद नहीं करता, उसे हर तकलीफ से बचाता हूँ जहाँ तक मुझसे हो सकता है, हर परेशानी से बचाने की कोशिश करता हूँ। हुजूर के नूर से ईमान बचा है, ईमान पैदा हुआ है, लिहाजा हमारे ईमान की मुहाफजत कौन करते हैं? सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम करते हैं। बात समझ में आ रही? ईमान हमारे कल्ब में है, ईमान हमारे अंदर है, इसीलिए हुजूर भी हमारे अंदर हैं। वालमू अन्ना फीकुम रसूलल्लाह, ये जान लो कि अल्लाह का रसूल तुम ही में है, तुम्हारी तुम्हारे ईमान की हिफाजत कर रहा है, तुम्हारी जान की हिफाजत कर रहा है। तो बंदगाने खुदा, हम मोमिन बनने के लिए ईमान के मोहताज हैं, और हुजूर के नूर का ईमान मोहताज है, हुजूर के नूर से ईमान बना है। ईमान ने हमें मोमिन बनाया, और ईमान ईमान बना हुजूर के नूर से, हुजूर की वजह से। आमन الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون, इसीलिए हम कहते हैं कि हुजूर जाने ईमान हैं, ईमान की जान है, ईमान उनके नूर से निकला है, जैसे आफ्ताब से किरण निकलती है, ईमान एक किरण है, मुस्तफा आफ्ताब हैं। आमन الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون, रसूल ईमान ले आए उस वही पर, उस किताब पर जो, उस कलाम इलाही पर जो उनकी तरफ उतरा उतारा गया। والمؤمنون, और तमाम ईमान वाले भी ईमान ले आए। कुल्लुन आमन बिल्लाह, सब ने सब ईमान लाए। किस पर ईमान लाए? अल्लाह पर। व मलाइकतिही, और उसके तमाम फरिश्तों पर। तो अल्लाह पर ईमान लाना फर्ज है, अल्लाह पर ईमान जो नहीं लाएगा वो मोमिन नहीं हो सकता, और अल्लाह के, अल्लाह पर ईमान लाना सिर्फ यही काफ़ी नहीं है मोमिन बनने के लिए, मुसलमान बनने के लिए। व मलाइकतिही, अल्लाह के तमाम तमाम फरिश्तों पर ईमान लाना ज़रूरी है, फ़र्ज़ है मुसलमान बनने के लिए। व कुतुबिही, और अल्लाह की तमाम आसमानी किताबें, तमाम किताबें, तौरात, ज़बूर, इंजील, क़ुरान, जितनी भी अल्लाह ने किताबें नाजिल फरमाई, जितने भी अल्लाह ने सहीफे नाजिल किए, सहीफ़ दानियाल है, सुहुफ़ मूसा है, सुहुफ़ इब्राहिम है, सुहुफ़ आदम है, इन तमाम, सहीफा कहते हैं छोटी किताब, अल्लाह ने जो छोटी किताब नाजिल फरमाई उसे कहते हैं सहीफा, उसकी जमा है सुहुफ़। और जो अल्लाह तबारक व तआला ने बड़ी किताबें नाजिल फरमाई उनको कहते हैं किताब, किताब है इंजील, किताब है तौरात, किताब है ज़बूर, किताब है कुरान हकीम। कुरान हकीम से भी एक बड़ा हजम है तौरात का, वॉल्यूम, हजम समझते हैं? नहीं समझते, नहीं समझते, हजम, हजम, ज़खामत, वॉल्यूम, अब भी नहीं, अब भी नहीं समझे। अच्छा, तो क्या अर्ज कर रहा था? तौरात कुरान से बड़ी, ज़बूर कुरान से ज्यादा है हजम उनका, उसका। तो अर्ज कर रहा था कि अल्लाह तबारक व तआला ने बड़ी किताबें नाजिल की, तौरात अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को अता की, इंजील ईसा अलैहिस्सलाम को, ज़बूर दाऊद अलैहिस्सलाम को, और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसहाबी वसल्लम को कुरान अता फरमाया, और बास पैगम्बरों को सहीफे अता फरमाए, बास पैगम्बरों को किताब भी दी, सहीफे भी दिए। मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात किताब भी दी, बड़ी किताब भी दी, और छोटी छोटी किताबें भी, दस किताबें, दस छोटी किताबें, सहीफे भी मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने अता फरमाई।
तो अर्ज कर रहा था, ये सब बातें जहन नशीन रखें, सहीफा किसे कहते हैं, किताब किसे कहते हैं, वह कुतुब ही, और तमाम अल्लाह की नाजिल करदा किताबों और सहीफों पर ईमान लाना शर्त इस्लाम है, शर्त ईमान है, ज़रूरियात दीन में शामिल है। ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिन रुसुलिह, ईमान वाले क्या कहते हैं, ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिन रुसुलिह, हम किसी भी पैगंबर की के दरमियान फर्क नहीं करते। क्या मतलब, क्या मतलब, नफ्से रिसालत में हम सब रसूलों को मानते हैं कि सबको नफ्से रिसालत मिला है। असल नबूवत के एतबार से हर नबी बराबर है, यकसां है, इक्वल है। असल रिसालत के एतबार से हर रसूल यकसां है। ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिन रुसुलिह, हाँ दर्जे में तफावत है। जो दर्जा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मिला है वो दर्जा मूसा अलैहिस्सलाम को नहीं मिला, ईसा अलैहिस्सलाम को नहीं मिला, आदम अलैहिस्सलाम को नहीं मिला, इस्माइल अलैहिस्सलाम को नहीं मिला, शाहिया अलैहिस्सलाम को नहीं मिला, दानियाल अलैहिस्सलाम को नहीं मिला, शमूईल अलैहिस्सलाम को नहीं मिला। और जो रुतबा मोहम्मद रसूलुल्लाह को मिला है वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी नहीं मिला। रुतबे में सबसे बढ़कर पैगंबरों में कौन है, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिही वसहाबी वसल्लम है, मेरे नबी, रुतबे में दर्जे में सबसे बड़े। उनके बाद दर्जा किसका है, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का। उनके बाद दर्जा किसका है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का। ये इत्तेफाकी बात। अब उसके बाद चौथे दर्जे पर कौन आते हैं, इख्तलाफ रिवायत है, इख्तलाफ राय है, हजरत इस्माइल, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम है। पांचवें दर्जे पर हजरत नूह अलैहिस्सलाम है। कोई दूसरे पैगंबर का नाम लेते हैं, बाहर कैफ, पैगंबरों में दर्जे में तफावत है। नबी कौन है मेरे सरवर से बेहतर, वह फख्र रसूल हर पैगंबर से बेहतर, वह कर मेरे हक में जो है तेरे शायां, मैं बदतर से बदतर तू बेहतर से बेहतर। ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिन रुसुल, इसी तरह। मगर हुजूर और तमाम अनबियान असल नबूवत में बराबर है, दर्जे में हुजूर का मरतबा सबसे बुलंद है। इसी तरह लोगों का भी आलम है, कोई कोई सैयद है, दूसरा सैयद है, सैयद होने के एतबार से दोनों का मरतबा, दोनों का मरतबा एक है, लेकिन एक सैयद आलिम है, एक सैयद जाहिल है, तो आलिम जो है जाहिल से बढ़ गया। सैयद होने में दोनों बराबर हैं, आलिम और जाहिल दोनों बराबर, लेकिन एक आलिम है एक जाहिल है, तो जाहिल से हजार गुना आलिम बेहतर है। आप समझ रहे हैं, एक है जाहिल है सैयद है, एक है सैयद है आलिम है, और आलिम होने के साथ साथ मुत्तकी और परहेजगार भी है, आमिल भी है कुरान और हदीस पर, तो आप कौन बढ़ गया, जाहिल से वो कई एतबार से बढ़ गया, अमल भी कर रहा है, मुत्तकी भी है और इल्म भी रखता है। आप समझ रहे हैं, तो इस तरह एक है शागिर्द, एक है उस्ताद, एक है शागिर्द, एक है उस्ताद। अब शागिर्द किसका एहतराम करेगा, उस्ताद का। आप समझ रहे हैं, ये नहीं कह सकता शागिर्द के हम सब बराबर हैं, ये नहीं कह सकता। और एक भाई छोटा है एक भाई बड़ा है, दो भाई हैं एक छोटा एक बड़ा, छोटा किसका एहतराम करेगा, बड़े भाई का। बेहकी की हदीस है, बेहकी की हदीस है, सरकार दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसहाबी वसल्लम फरमाते हैं, हक कबीर इख्वति अला सगीरिहिम हक्कुल वालिदि अला वलदिह, बड़े भाई का हक छोटे भाइयों पर ऐसा है जैसा कि बाप का हक उसकी औलाद पर है। यह बेहकी की हदीस है, उठा के देख लें आप, सरवर कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसहाबी वसल्लम की हदीस है, हदीस मरफू है, हुजूर फरमाते हैं हक कबीर इख्वा अला सगीरिहिम हक्कुल वालिद अला वलदी, बड़े भाई का हक छोटे भाइयों पर वैसा है जैसा बाप का हक बेटों पर है, औला अपनी औलाद पर है, तमाम औलाद पर है। बात समझ, या भी जैसे का लफ्ज भी मैं इस्तेमाल कर रहा हूं, हदीस में नहीं है, हक कबीर इख्वति अला सगीरिहिम हक्कुल वालिदी अला वलदी, हदीस में तो यह आया कि बड़े भाई का हक छोटे भाइयों पर वो है,
अल्फाज के अतबार से बड़े भाइयों का हक छोटे भाइयों पर वो है जो बाप का हक उसकी औलाद पर है। ऐसा जैसा भी नहीं है। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें बड़ों का एहतराम करने की तौफीक अता फरमाए, उस्ताद का एहतराम करने की तौफीक अता फरमाए। उस्ताद का एहतराम क्या लिखा है बुजुर्गों ने, उस्ताद का हक माँ बाप के हक से ज्यादा है, माँ बाप के हक पर उस्ताद का हक मुकद्दम है। मेरे शाह कमाल कलिमात कमालिया में हमारे आठवें दादा पीर लिखते हैं कि माँ बाप के हक से माँ बाप के हक पर मुकद्दम है उस्ताद का हक। जहां उस्ताद बैठे वहां बैठना नहीं चाहिए शागिर्द को, यह आदाब है उस्ताद के। हजरत अली करम अल्लाह वजहू, मौला अली करम अल्लाह वजहू क्या फरमाते हैं, मौला अली करम अल्लाह वजहू क्या फरमाते हैं, मन अल्लमनी हरफन फकत सैयरनी अब्दा। मौला अली फरमाते हैं, बाब मदीनतुल इल्म जो है वो फरमाते हैं कि जिसने मुझे एक हर्फ सिखाया, सिर्फ एक हर्फ सिखाया, उसने मुझे अपना गुलाम बना लिया। मन अल्लमनी हरफन फकत सैयरनी अब्दा, जिसने मुझे एक हर्फ सिखाया, एक लेटर सिखाया, उसने मुझे अपना गुलाम बना लिया। अब्दा इनशा बा इनशा आतख, अगर वो चाहे तो मुझे बाजार में ले जाके बेच दे, मैं उसका गुलाम हूँ, वो मेरा मालिक है, वो चाहे तो मुझे बाजार में ले जाके बेच दे या मुझे आज़ाद कर दे। क्या मकाम है उस्ताद शरीयत का, ये उस्ताद शरीयत की बात बोल रहा हूँ मैं, जिसने तुमको सिखाया कि अल्लाह कौन है, अल्लाह की ज़ात क्या है, अल्लाह की सिफात क्या है, अल्लाह के रसूल का मकाम क्या है, अहले सुन्नत व जमात के अकायद क्या हैं, गलत पीरी मुरीदी क्या है, सही पीरी मुरीदी क्या है, इल्हाद क्या है, तौहीद क्या है, गीबत की क्या तबाहकारियां हैं, माँ बाप का मकाम क्या है, हराम क्या है, हलाल क्या है, यह है उस्ताद शरीयत। इसकी बराबरी नहीं करना चाहिए, इसकी बराबरी करेंगे तो दुनिया में भी मार पड़ेगी, आखिरत में भी अजाब व नकाल का सामना करना पड़ेगा। तो दो भाई हैं दोनों सैयद हैं, तो एक शागिर्द है एक उस्ताद है, तो शागिर्द किसका एहतराम करेगा, उस्ताद का एहतराम करेगा। इज्जत किसे देगा, समझ में आई बात, उस्ताद के बराबर दूसरे को नहीं मानेगा, उस्ताद के बराबर दूसरे को नहीं मानना चाहिए। उस्ताद को जो एहतराम देते हैं आप, वो एहतराम दूसरे को नहीं देना चाहिए। ये सब किताबों में लिखा है फिकह की। तो अर्ज कर रहा था आजकल का मामला क्या है, उस्ताद शरा की गीबतें हो रही हैं, उस्ताद शरा उस्ताद तरीक़त की टांग खींची जा रही है, उसे जलील और रुस्वा करने की कोशिश की जा रही है, उसे हर महाज पर शिकस्त देने की तदबीरें सोची जा रही हैं। لا نفرق بين احد من رسله وقالوا سمعنا واطعنا غفرانك ربنا واليك المصير وقالوا سمعنا واطعنا। ईमान वाले क्या कहते हैं, हमने सुना और हमने इताअत की। غفرانك ربنا واليك المصير, हम तुझसे तेरी मगफिरत तलब करते हैं ऐ रब, واليك المصير और तेरी तरफ लौट के जाना है हमें। अल्लाह ताला फरमाता है ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला उसअहा, बहुत गौर से सुने, मैं बहुत ज़रूरी ज़रूरी बातें पेश करता चला जा रहा हूँ, बहुत ज़रूरी ज़रूरी बातें, और आप लोग उकता रहे हैं, बेजार हो रहे हैं, वक्त हो गया इंशाअल्लाहुल अज़ीज़, अभी तो बहुत सी बातें मुझे करनी थी, वक्त साथ नहीं देता, दामान वक्त की तंगी का तकाजा है कि तकरीर यहीं रोक दूँ। मैं अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह